होम्योपैथिक सिम्टम भरा खेल है। सिम्टम के आधार पर होम्योपैथिक दवाई दी जाती हैं। लक्षण ऐसे लक्षण दिखाई देने मिलते हैं कि आप पूछिए मत। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर NC पांडे, नवीनचर पांडे, होम्योपैथिक पद्धति द्वारा समस्याओं का समाधान बताने के प्रस्तुत हूँ। आज का जो इलाज है वो है रात में खांसी होना, रात में कफ होना। उसके ऊपर आपको दवाई बताने जा रहा हूँ। जिनको रात में खांसी होती है, कफ होती है, तो उसके लिए होम्योपैथिक दवाई बताने जा रहा हूँ। उससे पहले एक विनती जरूर करूँगा आप लोगों से, जो भी आज पहली बार वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं। इसी तरह से होम्योपैथिक के वीडियो हमारे आते रहते हैं, समस्या का समाधान बताते रहते हैं। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने दोस्तों को व्हाट्सएप में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, ट्विटर में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि वो भी भागीदार बने, आप भी भागीदार बने कि समस्याओं का समाधान हो रहा है हमारा होम्योपैथिक पद्धति द्वारा। चलिए बिना देरी करे, बिना रुके हुए, रात में जो खांसी हो रही है उसके ऊपर बड़ा दवाई बनाने जा रहा हूँ। जब भी आप खाना खाएं, जो भी खाना खा रहे हैं, तो खाना खाने के तुरंत बाद कम से कम 5-7 घूंट गर्म पानी का सेवन जरूर करें, क्योंकि इस एरिया में हमारे ऑयल जम जाता है। तो ऑयल को पिघलाने के लिए आप गर्म पानी का सेवन करेंगे तो तुरंत ऑयल यहाँ से पिघल जाएगा। अगर सिम्टम फिर भी आ रहा है आपको कि फिर भी आपको रात में खांसी हो रही है, तो कुछ होम्योपैथिक दवाई बताने जा रहा हूँ, जिनका सेवन करने से जो रात में खांसी हो रही है, रात में कफ हो रहा है, वो पूर्ण रूप से समाप्त हो जाएगा। कफ हो रहा है, चाहे दिन में भी हो रहा है, तब भी समाप्त हो जाएगा। रात के कफ के लिए तो रामबाण है दवाई, रामबाण। चलिए दवाई नोट करते हैं। सबसे पहली मेडिसिन है स्पोंजा टोस्टा, 35 लेंगे। 2 बूंद सवेरे, 2 बूंद दिन में, 2 बूंद शाम को, लगभग 1 हफ्ते से लेकर 15 दिन तक लेंगे, बस काफ़ी है। इस तरह से एक सिरप आता है, R8 करके आता है, इसका कप सिरप आता है रेगवेक का। इसको गर्म पानी में मिला के लेंगे तो बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। सुबह दोपहर शाम लेंगे, या कब ज़्यादा हो रहा है तो रात में 3 बार ले सकते हैं गर्म पानी में मिला के, तेज़ गर्म पानी में। कोशिश करें तेज़ गर्म पानी हो, चाय की तरह खोलता हो, गर्म पानी हो, तेज़ गर्म पानी हो। इसमें बहुत बढ़िया मेडिसिन मिक्स हैं। अमोनियम कास्ट है इसमें, बेलाडोना इसमें है, ब्राइनिया इसमें है, कैमुला इसमें है, और भी बहुत बढ़िया मेडिसिन मिक्स है। ये कितने रुपए रेट का है ये भी आपको बता दूँ। ये जो कफ सिरप है बैंक जरूर है, तो रेट बहुत बढ़िया है इसके। 407 रुपये MRP का मेरे पास में है, 407 रुपये MRP का मेरे पास में है अभी के रेट में। अब आगे क्या रेट आगे पीछे होता है मैं नहीं कह सकता हूँ। सबसे पहली मेडिसिन है स्पोंजा टोस्टा, 2 बूंद सवेरे, 2 बूंद दिन में, 2 बूंद शाम को। इस तरह से अगली मेडिसिन है R8 सिरप। इसको गर्म पानी मिला के सुबह दोपहर शाम को लेंगे, या खांसी रात में हो रही है तो रात ही में ले सकते हैं। रात में 3 बार चाय वाले लेंगे तो पूर्ण रूप से खांसी ठीक हो जाएगी। बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। नए वीडियो के साथ में कल मैं मिलता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।